सासू माँ। हाँ बहू। मर बुढ़िया, तू अंदर ही, जब तक तू डूब के नहीं मर जाएगी तब तक तेरे बेटे को नहीं बताऊंगी। इधर इसका पति इसको बुला रहा था। तब यह लड़की कहती है सासू माँ कहीं मिल नहीं रही है। तब लड़का सारे घर में ढूंढने के बाद पुलिस को कॉल करने वाला होता है। तभी पीछे से माँ आ जाती है। तब इसकी बहू कहती है माँ जी आप ठीक तो है। तब माँ कहती है तू तो ऐसे बोल रही है जैसे तुझे कुछ पता ही नहीं है। तब बेटा कहता है माँ साफ साफ बताओ क्या हुआ। तब माँ कहती है तेरी बीबी ने मुझे जानबूझ के पूल में धक्का दिया था। वो टाइम पर नौकर आ गया था, उसने मुझे। बेटा आप नाचने वाली लड़कियों को तो भर भर के लाइक करते हो, मुझे भी कर दो और कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। मुझे बचा लिया वरना आज मैं तेरे साथ नहीं होती। तब लड़का बीबी के खींच के एक थप्पड़ मारता है और बीबी से कहता है तुमने क्या किया ऐसा। फिर बीबी कहती है सारे दिन बस तुम्हारी माँ की सेवा कर करके थक गई थी मैं, इसलिए मैंने इनको रास्ते से हटाने की सोची। तब लड़का कहता है तूने बहुत बड़ी गलती कर दी, अब मैं तुझे इस घर में नहीं रखूंगा, तुझे अभी तलाक देता हूँ।